हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। अभी हम लोग बैठे हुए हैं टाटा सफारी का काजीरंगा एडिशन के अंदर, जिस पे 9 स्पीकर साउंड सिस्टम आता है। सेम इसी तरह का राइनो का लोगो आपको इस गाड़ी पे भी यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, अभी अंदर से नहीं। तो इसके बारे हम लोग अभी बात करना स्टार्ट करते हैं साउंड सिस्टम के बारे में। मेन यहाँ पर आपको ये जो है 9 इंच का शायद ये है, आपको मेंशन हो जाएगा स्क्रीन पे जितना है। 9 इंच का ये साउंड सिस्टम आपको हारमन कार्डन से ट्यून किया हुआ मिलता है। JBL का इस पर स्पीकर्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। टोटल 9 स्पीकर साउंड सिस्टम है। 2 ट्विटर सामने पे है, 1 2 3 4 5 6 7 8 पीछे ट्विटर, और 9 जो है पीछे आपको सबवूफर एक मिल जाता है। इसका अब हम लोग करते हैं साउंड टेस्ट, देखते हैं किस तरह का इस पर हम लोग को साउंड क्वालिटी देखने के लिए मिलता है। प्ले करते हैं साउंड को, साउंड बढ़ा रहे थे। जबरदस्त क्वालिटी अच्छा है। पीछे से भी दिखाते हैं पीछे। अरे यार, ये बंद हो जाएगा गेट खोलने पे ना। अभी ना की का है, अभी हम लोग की दे दी है वापस। इसी से करते हैं किसी तरह से। रेडियो नहीं चलना है। अब चलाते हैं हम लोग एक नेक्स्ट सॉन्ग। ये चला दूसरा साउंड, इसे देखते हैं। इसमें बेस का आपको प्रॉपर अंदाज़ा मिल जाएगा। 18 पे रखेंगे, ज़्यादा लाउड नहीं करना है। तो कुछ इस तरह से था हमारा इसका साउंड सिस्टम 9 स्पीकर सेटअप। तो इसी तरह से था हमारा ये आज का वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे इसी तरह के किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाय। और बिना बैटरी का अगर आप स्टार्ट किए, मतलब बिना की का, तो आप ये डोर जैसे ही खोलोगे ना लैच, यहाँ से स्क्रीन बंद हो जाएगा। ये देखो। चलो तो बाहर, ये हुआ हमारा टेस्ट कंप्लीट।